Hello friends, I welcome you back to my video lectures. Till now we have talked about a lot. I am recording this video after a long time. In the last video of my lectures on geometry, I gave you a question, and that question is also written on my blog page below. You're gonna have a look at it. Now that question was something like that if we add all the lengths of a triangle, that is that there are three sides and we add the length of those three sides, we get 13. And all the sides of the triangle, all the length of the sides of a triangle are natural numbers. That is, they are not in decimals. So I told you how many such type of triangles are possible. This was my question. How many such type of triangles are possible? Now, before moving on to that, friends, I will tell you something. I will like to tell you something that I would like to change the question a bit. The question was that we have to find how many such triangles exist. Now I am changing a bit the question, and I am saying that of the triangles that are formed, how many are acute angle triangles, how many are right angle triangles, and how many are obtuse angle triangles. This is my question. I have to tell you how many are acute angle triangle, how many are obtuse angle triangle, and how many are right angle triangle. I will advise you to please read that question once again. It is written on my blog page. If you are looking at this video on YouTube, go to my blog, and there you can find this question in the comment section, in the page section, and you can ask your doubts in the comment section. So now, first I am going to tell you a condition. What are those conditions? The condition is something like this. Right angle triangle. Then I will come to acute angle triangle. Then I come to obtuse angle triangle. Now, how are we going to find that if a triangle is given to us, and if it is given to me that this triangle, the length of these triangles is ABC, and it is also given to me that these A, B, C are natural numbers. So, given these conditions, how am I going to find that whether is that triangle is a right angle triangle, or whether that triangle is an acute angle triangle, or whether that triangle is an obtuse angle triangle? I have already told you what are right angle triangles. I have already told you what are acute angle triangles. I have already told you what are obtuse angle triangles. What is right angle triangle? Right angle triangle says that the square of one side is equals to the sum of the squares of other sides. This is the condition of a right angle triangle. Suppose C square is equals to A square plus B square. So if this condition is satisfied, we can say that the triangle is a right angle triangle. Next we come to acute angle triangle. If condition is something like this, C square is less than A square plus B square, then we can say that it is an acute angle triangle. Just listen to the theory. What's exactly happening, I will tell you afterwards. What I told you, that if the sum of the squares of two sides is equal to the square of the third side, then it is a right angle triangle. When I told you that the sum of the squares of two sides is greater than the sum of the squares of the third side, then it is an acute angle triangle. Now here, just consider this thing, that these three conditions will also hold. B square plus C square, A square plus C square. All these three conditions are going to hold if it is an acute angle triangle. And what's going to happen in an obtuse angle triangle? That square of one side will be greater than sum of the squares of other two sides. And this will happen in only one case. If this is the condition, this thing cannot happen. What cannot happen? This thing cannot happen. This thing cannot happen. And also, this thing also cannot happen. Just repeat it. I told you that in an acute angle triangle, if it is an acute angle triangle, then the sum of the squares of any two sides will be greater than the square of the third side. That is, A square plus B square will be greater than C square. B square plus C square will be greater than A square. And A square plus C square will be greater than B square. This is the very first condition I told you. And if it is an acute angle triangle, or these three conditions are going to be applied simultaneously. These three conditions will be applied together. If we talk about obtuse angle triangle, then obtuse angle triangle, I have told you that any side of the square
बाकी दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम से ज्यादा है। ये ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल का फॉर्मूला है। सो इन ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल द सम द स्क्वायर ऑफ एनी साइड इज ग्रेटर देन द सम ऑफ द स्क्वायर्स ऑफ अदर टू साइड्स। दिस इज बेसिकली व्हाट इज ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल। एंड व्हेन वन दिस कंडीशन इज एप्लीकेबल द रेस्ट टू कंडीशंस आर नॉट एप्लीकेबल। नाउ व्हाई आई एम टेलिंग दिस, यू जस्ट हैव टू गो बैक अ बिट एंड आई टोल्ड यू द क्लासिफिकेशन ऑफ ट्राइंगल्स ऑन द बेसिस ऑफ एंगल्स। आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट एंड इन दैट आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू व्हाट इज एन एक्यूट एंगल ट्राइंगल, व्हाट इज एन ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल। आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू। नाउ लेट अस रिविजिट अ बिट। व्हाट वर राइट एंगल ट्राइंगल्स? राइट एंगल ट्राइंगल्स वर दोस ट्राइंगल्स विच हैड वन एंगल एज 90 डिग्री। दीज वर राइट एंगल ट्राइंगल्स। व्हाट वर एक्यूट एंगल ट्राइंगल्स? एक्यूट एंगल ट्राइंगल्स वर दोस ट्राइंगल्स विच हैड ऑल देयर एंगल्स इन द रेंज ऑफ 0 डिग्री टू 90 डिग्री। ओके, सपोज इट इज एक्स डिग्री, सो इट विल बी समथिंग लाइक दिस। एक्स डिग्री इज लेस देन इक्वल्स टू 90 डिग्री एंड 0 डिग्री। दिस वॉज आई टोल्ड यू द कंडीशन ऑफ एक्यूट एंगल ट्राइंगल। यू कैन जस्ट फिगर आउट द कंडीशन, नॉट वेरी मच डिफिकल्ट। आपको पता है कि एक एक्यूट एंगल ट्राइंगल में सारे एंगल्स 0 से 90 डिग्री के बीच में होते हैं। अगर एक एंगल 90 डिग्री का हो जाएगा तो बाकी दो एंगल्स को 0 से 90 के बीच में होना ही पड़ेगा। इतना आप भी सोच सकते हैं और ये मैं पहले भी समझा चुका हूं। ठीक है, इसके बाद हम लोग आते हैं ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल में। What I have told you the definition of obtuse angle triangles. I have already told you that in an obtuse angle triangle, one angle will be such that its measure will be between 90 degree and 180 degree. I told you this. I told you that in an obtuse angle triangle, कोई एक angle ऐसा होगा जिसका measure 90 degree से ज़्यादा होगा और 180 degree से कम होगा। ये मैंने आपको definition बताई थी किसकी? Obtuse angle triangle की। आपको याद होगा? नहीं याद है तो इससे पहले जो मेरा एक वीडियो है जिसमें मैंने क्लासिफिकेशन ऑफ ट्राइंगल्स ऑन द बेसिस ऑफ एंगल्स बताया है उसको देखिए और उसके बाद से देखिए। वैसे मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपने मेरे सारे वीडियोस आप क्रॉनिकली देख रहे हैं जो मैंने पहले रिकॉर्ड कर रखे हैं, उन्होंने आपको देख रखा, आपने उन्हें देख रखा है। और मैं आपको ये एडवाइस करूंगा कि आप उनको देख के ही इन वीडियोस को देखिए, क्योंकि मैंने सब कुछ एक सिस्टमैटिक वे में बताया है तो आपको ज्यादा समझ में आएगा। नाउ अब ये बात आती है कि भाई ऐसा हो क्यों रहा है और हमको यह बात समझनी कि अब ऐसा हो क्यों रहा है। तो ये समझने के लिए अब हम लोग एक एक करके चीजें समझते हैं। पहले हम लोग राइट एंगल ट्राइंगल्स के बारे में देखेंगे, फिर हम लोग एक्यूट एंगल ट्राइंगल्स के बारे में देखेंगे, फिर हम लोग ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल्स के बारे में देखेंगे। ओके, नाउ पहले मैं बोर्ड को थोड़ा साफ कर दूं। राइट एंगल ट्राइंगल्स के बारे में मैंने आपको ये बताया था कि इफ दिस इज सी, दिस इज बी, दिस इज ए, दिस कम्स आउट एट सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। एंड नाउ ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है कि मान लीजिए ये 3 है, ये 4 है और ये 5 है। सपोज दिस इज 3, 4 एंड 5, तो आपको दिख रहा है कि अगर आप 3 स्क्वायर करते हैं प्लस 4 स्क्वायर करते हैं तो ये 5 स्क्वायर हो जाएगा। उसी तरीके से कुछ केसलेट्स बनते हैं आपके तरफ के 5, 12, 13, 11, 60, 61, 7, 24, 25 12, 35, 37 और एक और बनता है जो अभी मेरे दिमाग में नहीं आ रहा है। चलिए एक और आता है 8, 15 और 17। ठीक है, फिलहाल अभी मेरे इतने दिमाग में आ रहे हैं। आप ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स याद कर लीजिए, नॉर्मली यही दिखते हैं हमको, बहुत ज्यादा टिपिकल हमको दिखाई भी नहीं पड़ते हैं। आप ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स याद कर लीजिए। अब हमको इसके बाद क्या देखना है? ठीक है,
5, 12, 13, 11, 60, 61, 62, 75, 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 75
कर लेंगे आपको एक सेट का स्क्वायर मिल जाएगा, 7 स्क्वायर प्लस 24 स्क्वायर 25 का स्क्वायर मिलेगा, 12 स्क्वायर प्लस 35 स्क्वायर 37 का स्क्वायर मिलेगा, 8 स्क्वायर प्लस 15 स्क्वायर 17 का स्क्वायर मिलेगा। ये बेसिकली है क्या, ये है आपका पाइथागोरस थ्योरम। दिस इज पाइथागोरस थ्योरम। नाउ ये पाइथागोरस थ्योरम का प्रूफ क्या है, अब हमको ये समझना है कि ऐसा हो क्यों रहा है, ठीक है, कि आपने दो साइड्स के स्क्वायर को जोड़ा और तीसरे साइड के स्क्वायर के बराबर आ गया, ये हमको कैलकुलेट करने की कोशिश करनी है। तो इसको कैलकुलेट करने का एक प्रूफ देख लेते हैं, हालांकि इसकी जरूरत नहीं है, हम सबको पता होता है कि पाइथागोरस थ्योरम में दो साइड का स्क्वायर जोड़ेंगे तो तीसरे साइड के स्क्वायर के बराबर आ जाएगा, बट फिर भी अगर हम इसका प्रूफ जान लेते हैं तो दिस विल बी एन एडेड नॉलेज फॉर अस। तो इसका प्रूफ देखते हैं, प्रूफ के लिए मैं थोड़ी और जगह बनाऊंगा, इसके लिए इसको मिटाते हैं। इसे प्रूव करने के लिए थोड़ा टिपिकल लेके चलते हैं हम लोग। मान लीजिए मैंने एक ये स्क्वायर बनाया है। अच्छा, आपसे एक रिक्वेस्ट और है फ्रेंड्स, आप जो भी अपने डाउट्स पूछें आप वो डाउट्स YouTube के कमेंट सेक्शन में मत डालिए, आप उसको मेरे ब्लॉग के कमेंट सेक्शन में डालिए, gs-india.blogspot.in में, जहां पे मेरी वीडियोस है। और किसी भी वीडियो पे अगर आपको कोई डाउट सवाल फंस रहा है, कोई डाउट फंस रहा है, तो आप उसको मेरे ब्लॉग के पेज के कमेंट्स में डालिए, ना कि आप उसको YouTube के कमेंट के पेज में मत डालिए, क्योंकि YouTube में जो भी आप कमेंट्स पूछेंगे मैं उसका रिप्लाई नहीं दे रहा हूं। ठीक है, आते हैं पाइथागोरस थ्योरम। हमें पता करना है कि सम ऑफ टू स्क्वायर्स, सम ऑफ द स्क्वायर ऑफ टू साइड्स इज इक्वल टू द स्क्वायर ऑफ द थर्ड साइड। मान लीजिए हमारे पास एक स्क्वायर है और इस स्क्वायर की एक साइड की लेंथ है a प्लस बी। This is my assumption. मैंने एक स्क्वायर लिया और उसकी साइड्स की लेंथ मानी मैंने a प्लस बी। अब मैं कुछ इस तरीके से कर रहा हूं कि मैं एक पॉइंट मार्क कर रहा हूं यहां पे, ठीक है। सिमिलरली मैं एक पॉइंट यहां मार्क कर रहा हूं, एक पॉइंट में यहां मार्क कर रहा हूं और एक पॉइंट में यहां मार्क कर रहा हूं। ये पॉइंट्स मार्क कर रहा हूं मैं, और मैं मान रहा हूं कि इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस मैंने मारा है वो है b, ठीक है। इस पॉइंट से लेके जो मैंने बीच का डिस्टेंस मारा है वो मैंने b माना है, इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट के बीच का डिस्टेंस भी मैंने b माना है, और यहां से लेके यहां का डिस्टेंस भी मैंने b माना है। अभी तक कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए आपको। मैंने एक सिंपल अजम्पशन लिया, एक स्क्वायर बना दिया और उस स्क्वायर की एक लेंथ को मैंने a प्लस बी माना। ए और बी कोई एक ना दो नंबर्स हैं, ठीक है। मैंने ए प्लस बी यहां लिखा, तो ऑब्वियसली बात है मैंने एक पॉइंट यहां पे मार्क किया तो मैंने उसको बी माना। सिमिलरली एक पॉइंट मैंने इस लेंथ पे मार्क किया उसे भी बी माना, यहां पे मार्क किया इस लेंथ को भी बी माना, यहां पे भी मार्क किया इस लेंथ को भी बी माना। ऑब्वियसली बात है ये स्क्वायर है और स्क्वायर की एक साइड की लेंथ को मैंने ए प्लस बी माना है। अगर एक लेंथ बी है तो दूसरी लेंथ कितनी हो जाएगी, ए। ये लेंथ कितनी हो जाएगी, ए। ये कितनी हो जाएगी, ए। और ये कितनी हो जाएगी, ए। ये हम लोग प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं फ्रेंड्स। तो अभी तक आपको क्लियर होना चाहिए, बस मैंने कुछ इस तरीके से एक पॉइंट लिया है जिसको ए और बी में तोड़ रहा है, मैंने और कुछ नहीं किया है। अब मैं क्या करूंगा, मैं इन सारे पॉइंट्स को जोड़ दूंगा। सो फॉर एग्जांपल मैंने इस पॉइंट को इस पॉइंट से जोड़ा, इस पॉइंट को इस पॉइंट से जोड़ा, ये पॉइंट यहां जोड़ा और ये पॉइंट यहां जोड़ा। जब मैंने इन सारे पॉइंट्स को जोड़ दिया तो मुझे बीच में एक स्क्वायर मिला, ठीक है। मैंने सारे पॉइंट्स को जोड़ दिया, मैंने बीच में एक स्क्वायर मिला, और ऑब्वियसली बात है ये पहले से एक स्क्वायर था, ये स्क्वायर था तो ये 90 डिग्री था, ये भी 90 डिग्री था, ये भी 90 था, ये भी 90 था, ये तो अंडरस्टूड है आप सबको कि ऑब्वियसली बात है अगर ये स्क्वायर है तो सारे एंगल्स 90 हैं, सारे एंगल्स 90 हैं, तो दिस ट्राइंगल इज अ राइट एंगल ट्राइंगल, ये भी एक राइट एंगल ट्राइंगल है, ये भी एक राइट एंगल ट्राइंगल है, ये भी एक राइट एंगल ट्राइंगल है। ज्यादा समझना मुश्किल नहीं क्योंकि एक एंगल 90 डिग्री है। अब क्या बोलती है पाइथागोरस थ्योरम, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इज इक्वल टू सी स्क्वायर, ये पाइथागोरस थ्योरम बोलती है। तो अगर हम थ्योरम के हिसाब से चलें तो इस साइड की लेंथ भी सी होनी चाहिए, इस साइड की लेंथ भी सी होनी चाहिए, इस साइड की लेंथ भी सी होनी चाहिए और इस साइड की लेंथ भी सी होनी चाहिए,
ठीक है, हम अभी थ्योरम के हिसाब से चल रहे हैं। थ्योरम क्या कहती है कि अगर ये एक ट्राइंगल है मेरे पास, इस ट्राइंगल में ये ए है, ये बी है और ये 90 डिग्री है, तो ये सी हो जाएगा क्योंकि ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इज इक्वल टू सी स्क्वायर होता है, और ये 90 डिग्री है तो ऑब्वियस बात है इस साइड की लेंथ सी हो जाएगी। ये भी बी और ए है और 90 डिग्री तो ये भी सी हो जाएगी, ये भी बी और ए है तो ये भी सी हो जाएगी, ये भी बी और ए है तो ये भी सी हो जाएगी। तो ऑब्वियस बात है बीच में ये जो रेक्टेंगल बन रहा था पता चला कि ये एक स्क्वायर है और वो स्क्वायर की लेंथ क्या है, सी है। लेकिन अभी मैंने इस स्टेप को किया है ये मान के कि पाइथागोरस थ्योरम ये कह रही है कि सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, लेकिन अभी प्रूव करना बचा हुआ है। इसको प्रूव कैसे करेंगे? तो अभी तक आपको तीन नोटेशंस मिली हैं। कौन कौन से नोटेशंस मिली हैं? ए मिला, बी मिला और उसको इज इक्वल के हमने सी मान लिया। सी कैसे माना? पाइथागोरस थ्योरम की मदद से। अब हम ये प्रूव करते हैं कि क्या ये चीज सही है, देखते हैं। ये पूरे फिगर को मैंने कुछ पार्ट में बांट दिया है। मान लीजिए ये पार्ट वन है, मान लीजिए पार्ट टू है, मान लीजिए पार्ट थ्री है, मान लीजिए पार्ट फोर है और मान लीजिए पार्ट फाइव है। नजर आ रहे हैं इतने पार्ट्स हैं, ठीक है। पार्ट वन का एरिया निकालते हैं, पार्ट टू का एरिया निकालते हैं, पार्ट थ्री का एरिया निकालते हैं, पार्ट फोर का एरिया निकालते हैं, पार्ट फाइव का एरिया निकालते हैं, ठीक है। एरिया निकालते हैं, पार्ट वन का एरिया निकल के आएगा आपका, देख लीजिए, वन अपॉन टू ए बी, सिंपल है। पार्ट टू का राइट एंगल ट्राइंगल है, राइट एंगल ट्राइंगल का एरिया क्या होता है, वन अपॉन टू इंटू बेस इंटू हाइट, सबको पता है। पार्ट टू का एरिया निकालते हैं, नहीं पता है तो आगे आएगा, ये भी वन अपॉन टू ए बी। पार्ट थ्री का एरिया, ये भी वन अपॉन टू ए बी, और ऑब्वियस बात है चौथा ट्राइंगल कौन सा है, पार्ट फाइव, तो ये भी वन अपॉन टू ए बी। और बीच में क्या बन रहा है, स्क्वायर बन रहा है, बीच में स्क्वायर बन रहा है, और स्क्वायर कितने साइड का है, सी का, तो ऑब्वियस बात है पार्ट फोर स्क्वायर है, और स्क्वायर का एरिया क्या होता है, किसी एक साइड का स्क्वायर, ठीक है। तो इसका एक साइड कितनी है, सी है, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, सी स्क्वायर। तो ओवरऑल इस फिगर के एरिया को जब हमने अलग अलग पार्ट के एरिया को कंप्लीट किया और इन सबको जोड़ देंगे तो हमको क्या मिलेगा, 1 बाई टू ए बी प्लस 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 सी स्क्वायर। चार बार 1 बाई टू ए बी जोड़ोगे कितना बनेगा, 2 ए बी प्लस सी स्क्वायर। हमने इंडिविजुअल पार्ट्स के एरिया को जोड़ दिया है और हमको टोटल एरिया कितना मिला, 2 ए बी प्लस सी स्क्वायर, ठीक है। दो ए बी प्लस सी स्क्वायर मिला, अलग अलग पार्ट्स को जोड़ा हमने। अब हम इसका सिंपल तरीके से एरिया कैलकुलेट करते हैं। सिंपल तरीके से एरिया कैसे कैलकुलेट करेंगे भाई, पूरे डायग्राम का एरिया ले लेते हैं। पूरे डायग्राम का एरिया कैसे लेंगे, ये ओरिजिनली एक स्क्वायर एज्यूम किया था मैंने, इस पूरे फिगर को मैंने ओरिजिनली एक स्क्वायर एज्यूम किया था, और इस स्क्वायर की एक साइड कितनी बताई थी, ए प्लस बी, तो इस स्क्वायर का एरिया कितना हो जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा इस पूरे स्क्वायर का एरिया, क्योंकि ये तो मैंने अजम्पशन ही किया था। उस अजम्पशन में मैंने पाइथागोरस थ्योरम को यूज करके सी डायमेंशन लेके आया, अलग अलग पार्ट्स में बांटा पूरे फिगर को, और फिगर के सारे पार्ट्स को मैंने जोड़ दिया। तो जोड़ने के बाद मुझे ये फिगर मिला, 2 ए बी प्लस सी स्क्वायर, यानी ये पूरे डायग्राम का एरिया है। और सिंपली जो मैंने इनिशियली एज्यूम किया था पूरा स्क्वायर कि एक साइड ए प्लस बी है, तो ऑब्वियसली बात है पूरे फिगर की एरिया कितना हो जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए प्लस बी का होल स्क्वायर मिल गया, यानी ये दो क्वांटिटीज आपस में बराबर होंगी, तो क्या निकलेगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर इज इक्वल टू 2 ए बी प्लस सी स्क्वायर। सॉल्व करते हैं, इसको ओपन करते हैं, कितना निकल जाएगा, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2 ए बी बराबर 2 ए बी प्लस सी स्क्वायर। ये 2 ए बी 2 ए बी दोनों तरफ से कैंसिल हो जाएगा और हमको क्या मिल जाएगा, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर बराबर सी स्क्वायर। हेंस पाइथागोरस थ्योरम इज प्रूव्ड। आई होप कि आपको पाइथागोरस थ्योरम का ये एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा, क्योंकि समझने में ज्यादा मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। इन कुछ ट्रिपलेट्स को आप याद रखिएगा, पाइथागोरस थ्योरम का अजम्पशन मैंने आपको इसको समझाया है। अगर आपको एक बार में नहीं समझ में आया है, उसको बार बार देखिए वीडियो को और समझने की कोशिश करिए। फिर से बता देता हूं, मैंने एक स्क्वायर रिज्यूम किया था, स्क्वायर की एक साइड को ए प्लस बी माना था, तो ऑब्वियस बात है स्क्वायर का एरिया क्या हो जाएगा, ए प्लस बी इंटू ए प्लस बी। उसके बाद मैंने स्क्वायर को चार भागों में पांच फिगर्स में बांटा था, 1, 2, 3, 4 एंड 5। उन इंडिविजुअल फिगर्स का मैंने एरिया कैलकुलेट किया है पाइथागोरस थ्योरम को यूज करके, वो जोड़ मुझे 2 ए बी प्लस सी स्क्वायर मिला था, और ओरिजिनल एरिया मुझे पता था ए प्लस बी का होल स्क्वायर, दोनों को इक्वेट किया और फाइनल रिजल्ट मिला मुझे ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इज इक्वल टू सी स्क्वायर, ठीक है। तो मैंने जिस अजम्पशन को यूज किया वो अजम्पशंस
बाद में फाइनल इक्वेशंस में पुट करके आखिरी एजम्पशन भी उसके साथ मैच हो रहा है, हार्मोनाइज हो रहा है, तो ऑब्वियस ही बात है कि मेरा एजम्पशन सही था. हेंस पाइथागोरस थ्योरम इज प्रूव्ड. आगे चलते हैं. सो फ्रेंड्स, हम लोगों ने यहां पे चीजों को छोड़ा था. हम लोगों ने राइट एंगल ट्रायंगल की बात की थी, और राइट एंगल ट्रायंगल में हमने ये देखा था कि किसी दो साइड्स के स्क्वायर का सम तीसरी साइड के स्क्वायर के बराबर है. अब हम बात करेंगे एक्यूट एंगल ट्रायंगल्स की. फ्रेंड, सबसे पहले तो मैं आपको यह क्लैरिफाई कर देना चाहता हूं कि मेरा इस पर्टिकुलर वीडियो को अपलोड करने का ऑब्जेक्टिव क्या है. मेरा ऑब्जेक्टिव कुछ ऐसा है कि मैं आपको यह बताने की कोशिश कर रहा हूं कि शुरुआत में मैंने एक कंडीशन लिखी कि एक राइट एंगल ट्राइंगल में किसी भी दो साइड्स के स्क्वायर का सम तीसरी साइड के स्क्वायर के बराबर होता है. नाउ व्हाट माय ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस वीडियो इज टू एक्सप्लेन इज दैट व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट एक्यूट एंगल ट्राइंगल्स एंड ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल्स, आई टोल्ड यू द कंडीशन ऑफ एक्यूट एंगल ट्राइंगल. आई टोल्ड यू in acute angle triangles the sum of the square of any two sides is greater than the square of the third side, and in the obtuse angle triangle I told you that the sum of a square of one particular side, sorry, the square of one particular side is greater than the sum of the squares of the other two sides, and this happens in only one case in acute angle, in obtuse angle triangle. Now why this is happening, this is my objective to tell you. मैं आपको सिंपली ये कंडीशन बता के भी चीजें छोड़ सकता था, बट मैंने नहीं छोड़ा. उसका रीजन ये है कि मैं आपको ये पूरी तरीके से एक्सप्लेन कर देना चाहता हूं कि ऐसा हो क्यों रहा है, मैथमेटिकल फॉर्मूले में ऐसा अप्लाई क्यों होता है, व्हाट इज द रीजन, व्हाट इज द बेसिक फंक्शनिंग बिहाइंड ऑल दिस थिंग्स. तो आते हैं, एक्यूट एंगल की बात करेंगे, ऑब्ट्यूस एंगल की बात करेंगे, और दोनों के लिए प्रूव करेंगे कि ऐसा हो क्यों रहा है. एक्यूट एंगल से पहले मैं ऑब्ट्यूस एंगल के लिए लेना चाहूंगा, उसका एक रीजन है, रीजन मैं आपको बताऊंगा क्योंकि उससे आपको समझने में थोड़ी आसानी होगी. ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल की बात करते हैं, ठीक है. मैं एक ट्राइंगल बना रहा हूं यहां पे, ट्राइंगल कुछ ऐसा बना, ठीक है, ए बी मान लेते हैं, सी मान लेते हैं. अब अगर आप ध्यान से इसको देखें तो ये नजर आ रहा है कि एंगल 90 डिग्री से ज्यादा है. सिंपली आपको नजर आ रहा है कि ये एंगल 90 डिग्री से ज्यादा है. तो ऑब्वियस बात है, ये अगर एंगल, अगर बी एंगल 90 डिग्री से ज्यादा है तो ऑब्वियस बात है एंगल सी एंड एंगल ए विल बी लेस देन 90 डिग्री, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है. तो बी इज ग्रेटर देन 90 डिग्री, एंगल सी एंड एंगल ए आर लेस देन 90 डिग्री, सो एंगल सी एंड एंगल ए आर एक्यूट एंगल एंड बी इज एन ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल, बी इज एन ऑब्ट्यूस एंगल. अब मुझे प्रूफ क्या करना है, प्रूफ कुछ ऐसा करना है कि ये साइड बी है. तो अब इसमें फ्रेंड्स एक प्रॉब्लम हो जाएगी, प्रॉब्लम ये होगी कि अगर मैं इस कन्वेंशन के हिसाब से चलूंगा तो मुझे सपोजिट वाली साइड की लेंथ को बी मानना पड़ेगा, इस कन्वेंशन के हिसाब से चलूंगा तो इसे सी मानना पड़ेगा, इसके हिसाब से इसे ए मानना पड़ेगा. तो अब यहां कंडीशन मुझे क्या निकल के आएगी, कंडीशन मेरी कुछ ऐसी निकल के आएगी, बी स्क्वायर इज ग्रेटर देन ए स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर. बट जब मैं शुरुआत में चीजें बता रहा था तो मैंने आपके सामने क्या लिखा था, मैंने लिखा था सी स्क्वायर इज ग्रेटर देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, क्योंकि वहां पे मैंने उस सी एंगल को ऑब्ट्यूस एंगल माना था, उस सी एंगल को ऑब्ट्यूस एंगल माना था. मैंने जानबूझ के ऐसा फिगर बनाया ताकि आप इन चीजों को ढंग से समझ सके कि मैं बताना क्या चाह रहा हूं, ठीक है. ये बी और सी के फॉर्म में मत रटिएगा. मैंने शुरुआत में ही आपको एक कन्वेंशन बताया था कि अगर वर्टिसेस को हम ए बी और सी से डिनोट कर रहे हैं तो अगर b इज कैपिटल तो इसके अपोजिट की वर्टिस की लेंथ को हम स्मॉल b मानेंगे, अगर ये a कैपिटल वर्टिस है तो इसके अपोजिट के साइड की लेंथ को हम स्मॉल a मानेंगे, और अगर ये c है वर्टिस का नाम तो इसके अपोजिट की साइड की लेंथ को हम स्मॉल c मानेंगे. ये कन्वेंशन में शुरू में लेके चला था. तो इस कन्वेंशन के हिसाब से अगर मैं b को पुट करूंगा तो बन जाएगा b स्क्वायर इज ग्रेटर देन a स्क्वायर प्लस c स्क्वायर,
मैंने जबरदस्ती इसको ऐसा लिखा है। लेकिन चलिए शुरुआत में मैंने आपको ये बताया था कि सी स्क्वायर इज ग्रेटर देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, तो मैं इसको चेंज कर देता हूं। चेंज करूंगा तो यहां पे सी आ जाएगा, यहां पे बी आ जाएगा, यहां पे सी आ जाएगा, यहां पे बी आ जाएगा, और यहां पे सी स्क्वायर हो जाएगा और यहां पे बी स्क्वायर हो जाएगा। मैं स्पेशली आपके लिए ये सब चेंज करके बता रहा हूं, मेरा ऑब्जेक्टिव पूरा होना चाहिए ये सब बताने का। ऑब्जेक्टिव ये है कि आपको ठीक से समझ में आ रहा है कि ऐसा हो क्यों रहा है। आप इस चीज से कंफ्यूज मत होइएगा कि मैंने वहां पे सी स्क्वायर इज ग्रेटर देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर लिखा और बाकी जगहों पे कुछ और लिखा हुआ है। ये टोटली आपके कन्वेंशन पे डिपेंड करता है कि आपने वर्टिसेस को क्या नोटेशंस दिए हैं और उसके अपोजिट की साइड्स को क्या माना है। चलिए अब प्रूव करते हैं, यहां मुझे क्या प्रूव करना है। यहां मुझे प्रूव करना है सी स्क्वायर इज ग्रेटर देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। कौन सा वाला बड़ा होगा? वो साइड बड़ी होगी जो सबसे बड़े एंगल के अपोजिट में है। ये मैं आपको शुरुआत में इंट्रोडक्टरी लेटर्स में बता चुका हूं। तो ऑब्वियस बात है ये साइड सबसे बड़ी है, तो ये वाली नोटेशन लगेगी। नोटेशन क्या है? सी स्क्वायर इज ग्रेटर देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। प्रूव करते हैं। इस लाइन को मैं एक्सटेंड कर रहा हूं, ठीक है, और इस वर्टिस से इस पे मैं एक परपेंडिकुलर ड्रॉ की है। कितना हो गया? 90 डिग्री। और इस को मैं ओ दे रहा हूं, ठीक है। प्रूव करते हैं। ए बी, ये ए बी ओ आपको राइट एंगल ट्राइंगल नजर आ रहा है, राइट एंगल ट्राइंगल नजर आ रहा है, ट्राइंगल ए बी ओ या बी ओ या कुछ भी कह सकते हैं। तो ए बी स्क्वायर विल बी इक्वल टू बी ओ स्क्वायर प्लस ए ओ स्क्वायर, ठीक है। उसके अगला आप क्या करेंगे कि ये एंगल भी आपको एक राइट एंगल ट्राइंगल नजर आ रहा है, ट्राइंगल बी सी ओ। तो ट्राइंगल बी सी ओ की बात करते हैं। इस ट्राइंगल बी सी ओ में क्या हो जाएगा? बी सी स्क्वायर इज इक्वल टू सी ओ स्क्वायर प्लस बी ओ स्क्वायर। ये मुझे दूसरी कंडीशन मिली है, ठीक है। पहली कंडीशन मुझे ये मिली, दूसरी कंडीशन मुझे ये मिली। मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है? मेरा ऑब्जेक्टिव है इसको प्रूव करना, सी स्क्वायर इज ग्रेटर देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। अगर इस नोटेशन के हिसाब से देखें तो ये किसके इक्विवेलेंट हो जाएगा? सी स्क्वायर इज ग्रेटर देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। सी क्या है? ए बी है। मुझे प्रूव करना है ए बी स्क्वायर इज ग्रेटर देन ए। क्या है यहां पे? ए इज बी सी, बी सी स्क्वायर। और बी क्या है यहां पे? ए सी, ए सी स्क्वायर। तो मुझे प्रूव क्या करना है? ए बी स्क्वायर इज ग्रेटर देन बी सी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर। दिस इज माई प्रूफ। अब देखते हैं क्या लिखा है। ए बी स्क्वायर इज इक्वल टू बी ओ स्क्वायर प्लस ए ओ स्क्वायर। इक्वेशन नंबर वन मान लिया, इसको इक्वेशन नंबर टू मान लिया, ठीक है। मैं एक काम कर रहा हूं, छोटी सी चीज कर रहा हूं कि आपको यहां पे एक बीओ नजर आ रहा है, आपको यहां पे एक बीओ नजर आ रहा है। यहां से बीओ की वैल्यू निकाल के मैं इसमें पुट करूंगा, एज सिंपल एज दैट। मैं यहां से बीओ की वैल्यू निकालूंगा और यहां पुट करूंगा। यहां से बीओ की वैल्यू क्या निकल के आएगी आपकी? यहां से बीओ स्क्वायर की वैल्यू आपकी निकल के आएगी बी सी स्क्वायर माइनस सी ओ स्क्वायर। ये वैल्यू आपकी निकल के आएगी कौन से? इक्वेशन नंबर टू से। तो इस इक्वेशन नंबर टू की वैल्यू को आप यहां पुट करोगे, यानी इस बीओ स्क्वायर की जो वैल्यू आ रही है इसे आप यहां पुट करेंगे। तो जब यहां पुट करेंगे तो देखते हैं ये क्या बन जाता है। ये कुछ ऐसा बन जाए, ए बी स्क्वायर इज इक्वल टू बीओ स्क्वायर की जगह आप क्या पुट करेंगे? बी सी स्क्वायर माइनस सी ओ स्क्वायर, एज सिंपल एज दैट। और अगला स्टेप क्या है यहां पर? एओ स्क्वायर, ठीक है। इस एओ स्क्वायर को आप यहां पे देखें, एओ स्क्वायर कितना है? इतना है, दिस इज एओ। ये एओ किससे किससे बना है? एसी से बना है और सीओ से बना है। ये पूरा एओ किससे बना है? एसी से बना है, सीओ से बना है। तो मैं इस एओ स्क्वायर को सीधे सीधे यहां पे एसी प्लस सीओ स्क्वायर लिख रहा हूं, ठीक है। मैंने इस पूरे एओ स्क्वायर को यहां पे एओ देखा फिगर से, ये एसी प्लस सीओ है, तो मैंने उसको पूरा पूरा यहां पे एसी प्लस सीओ स्क्वायर लिख दिया, ठीक है। एक्सपेंड करते हैं इसको, क्या हो जाएगा ये? बी सी स्क्वायर माइनस सी ओ स्क्वायर। इसको एक्सपेंड करते हैं, ए सी स्क्वायर प्लस सी ओ स्क्वायर ट्वाइस ऑफ ए सी इंटू सी ओ। ये आपको नजर आ रहा है, ये सी ओ स्क्वायर, ये सी ओ स्क्वायर आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। आपको एंड रिजल्ट क्या मिला? आपको एंड रिजल्ट कुछ ऐसा मिला, ए बी स्क्वायर इज इक्वल टू बी सी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर प्लस ट्वाइस ऑफ ए सी सी ओ। ये मल्टीप्लीकेशन साइन है, बीच में इसको एक्स मत समझिएगा।
तो क्या समझ में आ रहा है आपको? ए बी स्क्वायर बराबर बी सी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर प्लस ऑफ टू इंटू ए सी इंटू सी ओ हमें मिल गया। हमें प्रूफ क्या करना था? हमें प्रूफ करना था कि ए बी स्क्वायर इज ग्रेटर देन बी सी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर, ये हमको प्रूफ करना था। बी सी स्क्वायर और ए सी स्क्वायर तो हमें मिल गया, और बी सी स्क्वायर और ए सी स्क्वायर में अगर हम इसे जोड़ रहे हैं तो हमको ए बी स्क्वायर मिल रहा है। यानी कि आप ये सिंपल सिंपल ये कह सकते हो कि ये जो ए बी स्क्वायर है ये बी सी स्क्वायर और ए सी स्क्वायर के सम से बड़ा है। सिंपल सी बात है, आपको पता है कि ये जो ए सी है ये ए सी ट्राइंगल का साइड है, ये सी ओ है, ये भी ये लेंथ है, ये लेंथ निगेटिव तो हो नहीं सकती। ट्राइंगल की साइड्स की लेंथ निगेटिव नहीं हो सकती, एज सिंपल एज दैट। तो ऑब्वियस बात है ये एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, और अगर ये एक पॉजिटिव क्वांटिटी इससे जुड़ रही है तो हम ये कह सकते हैं कि इसकी वैल्यू दैट इज ए बी स्क्वायर की वैल्यू इन दोनों की स्क्वायर के सम से ज्यादा है। एक सिंपल पॉइंट बना, तो अगर ये दोनों के स्क्वायर के सम से ज्यादा है तो हम सीधे सीधे कह सकते हैं कि ये ए बी स्क्वायर इज ग्रेटर देन बी सी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर, और यही हमको प्रूव करना था। तो हमको ये क्या पता चला? हमको ये पता चला कि एक ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल में, ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल में फिर से रिपीट कर रहा हूं, दोस ट्राइंगल्स विच हैव द लेंथ ऑफ वन एंगल ग्रेटर देन 90 डिग्री, दोस ट्राइंगल्स विच हैव द मेजर ऑफ वन एंगल ग्रेटर देन 90 डिग्री। तो जब एक एंगल 90 डिग्री से ज्यादा है देन व्हाट वाज द कंडीशन आई टोल्ड यू? द कंडीशन आई टोल्ड यू वाज दैट द सम ऑफ द स्क्वायर्स ऑफ टू साइड्स विल बी लेस देन द स्क्वायर ऑफ द थर्ड साइड, और कन्वर्सली वी कैन से दैट द स्क्वायर ऑफ द थर्ड साइड इज ग्रेटर देन द सम ऑफ द स्क्वायर्स ऑफ द अदर टू साइड्स, एंड दिस वी हैव प्रूव विद इक्वेशन। हमने इसको इक्वेशन से प्रूव कर लिया है। यानी कि आपको अब इस बात पर क्लियर होना चाहिए कि ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल में जो एक डेफिनेशन बताई जाती है कि कोई एक साइड, और वो साइड कौन सी साइड? जो ऑब्ट्यूस एंगल के अपोजिट में है, उसका स्क्वायर बाकी बची हुई ट्राइंगल की दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम से ज्यादा है, वो ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल होता है। ऐसा क्यों होता है ये मैंने आपको अभी बताया, ठीक है? लेकिन अब आप थोड़ा दिमाग लगाइए, सी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर, सी स्क्वायर इज ग्रेटर देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। उसी समय मैंने आपको दो चीजें और बताई थी। कौन सी दो चीजें और बताई थी? मैंने बताया था जब ये होगा तो ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये दोनों चीजें नहीं होंगी। दोनों चीजें क्यों नहीं होंगी? एक सिंपल सा मतलब है कि ए इज एन एक्यूट एंगल, और एक्यूट के एंगल के अपोजिट में जो साइड है वो सबसे बड़ी साइड नहीं है ट्राइंगल की। तो जब वो ट्राइंगल की सबसे बड़ी साइड नहीं है तो उसका स्क्वायर बाकी दोनों साइड्स के स्क्वायर से ज्यादा हो ही नहीं सकता। समझ रहे ना आप? आप ये देखिए, सबसे बड़ा एंगल ये है सी, इसके अपोजिट की साइड सबसे बड़ी साइड है, इसका जो स्क्वायर होगा उसके फिर भी चांसेस बनते हैं कि वो बाकी दोनों साइड्स के स्क्वायर से एक बार के लिए ज्यादा हो सकता है। बट अगर ये एंगल एक्यूट एंगल है ए, तो इसके अपोजिट की जो साइड है वो सबसे बड़ी साइड नहीं है, और अगर वो सबसे बड़ी साइड नहीं है तो इसका स्क्वायर किसी एक बाकी स्क्वायर के स्क्वायर से कम ही होगा। तो ऑब्वियस ही बात है ये कंडीशन कभी भी नहीं बन सकती, और ना ही ये कंडीशन कभी बन सकती है, क्योंकि ए और बी ये जो दो साइड्स हैं, ये जो दो साइड्स हैं ये एक्यूट एंगल के अपोज में है, और एक ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल में जो दो साइड्स एक्यूट एंगल के अपोज में होंगी वो छोटी साइड्स होंगी, और छोटी साइड्स होंगी तो उनका स्क्वायर कभी भी बाकी दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम से ज्यादा नहीं हो सकता। इसीलिए मैंने वो शुरुआत में वहां पे एक रीजन लिखी थी, लिखा था कि ऑब्ट्यूस एंगल में जो साइड ऑब्ट्यूस एंगल के अपोजिट होती है उसका स्क्वायर बाकी बची हुई दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम से ज्यादा होगा, बट बाकी दो साइड्स के केस में नहीं होगा। ये रीजन था कि मैंने ऐसा वहां पे लिखा था। बट एक्यूट एंगल में मैंने तीनों को अप्लाई किया था। अब एक्यूट एंगल को मैंने तीनों में अप्लाई किया था, ऐसा क्यों होता है ये भी देखते हैं। फिलहाल मुझे ये लगता है कि ये ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल में ऐसा क्यों हो रहा है ये आपको समझ में आ रहा है। नहीं समझ में आ रहा है तो मेरे ब्लॉग के कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स को क्लियर करें, ठीक है? अब हम बात करते हैं एक्यूट एंगल की। ओके फ्रेंड्स, अब हमको एक्यूट एंगल की बात करनी है, इसको मिटा दिया जाए। आई होप कि ये जो चीजें भी मैं आपको समझा रहा हूं आपको अच्छी तरीके समझ में आ रही हैं। अगर अच्छी तरीके से समझ में नहीं आ रही है तो मेरा ऑब्जेक्टिव समझाने का पूरा नहीं हो रहा है। किस किस चीज की बात कर ली मैंने? राइट एंगल ट्राइंगल की बात कर ली, ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल की बात कर ली। अब मुझे बात किसी करनी है? अब मुझे बात करनी है
एक एक्यूट एंगल ट्रायंगल की। ये बनाया, इसको ए मानते हैं, इसको बी मानते हैं, सी मानते हैं, ठीक है। पहले मैंने क्या किया था कि ये थोड़ा कुछ इस टाइप से था तो ऑब्ट्यूस एंगल था, अब मैंने इसको सीधा सीधा, ऑब्वियसली बात है नजर आ रहा है कि ये एक्यूट एंगल है, मान लेते हैं थीटा है। नाउ सी इज एन एक्यूट एंगल। क्या कंडीशन बनाई थी मैंने? तीन कंडीशन बनाई थी। एक कंडीशन तो ये बनाई थी कि भाई सी स्क्वायर लेस देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, दूसरी बनाई थी ए स्क्वायर लेस देन बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर, तीसरी बनाई थी बी स्क्वायर लेस देन सी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर। ये तीन कंडीशन बनाई थी, तीनों को प्रूव करते हैं। तीनों को प्रूव करने के लिए मैं यहां पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहा हूं। पहले अपने नोटेशन ले लेते हैं, ए के अपोजिट में ये लेंथ स्मॉल ए, बी के अपोजिट में लेंथ स्मॉल बी, सी के अपोजिट में लेंथ स्मॉल सी। ये कन्वेंशन है, ठीक है, कन्वेंशन शुरुआत में आपको मैंने बता रखे हैं। और ये जो परपेंडिकुलर मैंने ड्रॉ किया है, इस साइड को मैं ओ मान ले रहा हूं, ठीक है। प्रूफ क्या करना है, मुझे प्रूफ ये करना सी स्क्वायर इज लेस देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, दूसरा क्या प्रूफ करना ए स्क्वायर इज लेस देन बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर, तीसरा क्या प्रूफ करना बी स्क्वायर इज लेस देन सी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर। ये प्रूविंग करनी है मुझे, ठीक है। अब शुरू करते हैं, मुझे कितने राइट एंगल ट्राइंगल दिख रहे हैं यहां पे। एक तो मुझे बी ओ सी दिख रहा है एंगल ट्राइंगल बी ओ सी, एक मुझे दिख रहा है ट्राइंगल बी ओ ए, दो ट्राइंगल दिख रहा है मुझे। ट्राइंगल बी ओ सी से मैं एक फॉर्मूला बनाने की कोशिश करता हूं या एक इक्वेशन बनाने की कोशिश करता हूं। तो ट्राइंगल बी ओ ए में ये 90 डिग्री है, तो ये हाइपोटेन्यूस नजर आ रही है बी सी, तो क्या लिख सकता हूं बी सी स्क्वायर इज इक्वल टू ओ बी स्क्वायर प्लस ओ सी स्क्वायर। ये मेरी पहली कंडीशन बनी। बी ओ ए की बात करते हैं, तो इसमें हाइपोटेन्यूस क्या है, ये बी ए है, तो इसको मैं लिख दे रहा हूं बी ए स्क्वायर, ठीक है, इस इक्वल्स टू अगेन ओ बी स्क्वायर प्लस ओ ए स्क्वायर, ठीक है। बी सी स्क्वायर इक्वल टू ओ बी स्क्वायर प्लस ओ सी स्क्वायर, बी ए स्क्वायर इक्वल टू ओ बी स्क्वायर प्लस ओ ए स्क्वायर। अब ये तीन कंडीशंस लिखी हैं, पहली कंडीशन में प्रूव करता हूं, पहली कंडीशन में प्रूव करूंगा, बाकी दोनों कंडीशंस आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएंगी। पहली कंडीशन क्या है, सी स्क्वायर इज ग्रेटर देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। सी क्या है यहां पे, सी है यहां पे ए बी, ए बी स्क्वायर इज लेस देन ए, क्या है यहां पे ए है यहां पे बी सी, और बी क्या है यहां पे बी है यहां पे ए सी। सो बेसिकली आपको प्रूव क्या करना है, आपको ये प्रूव करना है ए बी स्क्वायर इज लेस देन बी सी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर, ये आपको प्रूफ करना है, ठीक है। आप याद करेंगे कि जो हम लोगों ने पिछली बार बात किया था, ठीक है, इससे पहले जो ऑब्ट्यूस एंगल की बात की थी उसमें ये साइन थोड़ा उल्टा था, ग्रेटर देन था, यहाँ लेस देन हो गया। क्यों क्यों लेस देन हो गया, क्योंकि हम एक्यूट एंगल ट्राइंगल्स की बात कर रहे हैं, और मैं ये बता रहा हूं कि जो एक्यूट एंगल ट्राइंगल्स के जो फॉर्मूले किताब में लिखे होते हैं, ऐसा होता क्यों है, क्योंकि हर किताब में ये तो बता रखा है कि भाई ये ट्राइंगल में एक राइट एंगल ट्राइंगल है तो दो साइड्स का स्क्वायर का सम तीसरी साइड के स्क्वायर के बराबर है, पर ये कहीं नहीं बता रखा कि ऐसा क्यों है। हर किताब में फॉर्मूला लिखा है राइट एंगल ट्राइंगल का, ये नहीं वही बताया कि ऐसा क्यों है। सिमिलरली हर किताब में लिखा हुआ है कि एक एक्यूट एंगल ट्राइंगल के लिए किन्हीं भी दो साइड्स के स्क्वायर का सम तीसरे साइड के स्क्वायर से ज्यादा होगा, ये बता रखा है, पर ये नहीं बता रखा है कि ऐसा क्यों है। सिमिलरली किसी भी ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल के लिए किसी एक साइड का स्क्वायर जो कि ऑब्ट्यूस एंगल के अपोजिट में उसका स्क्वायर बाकी दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम से ज्यादा है, ये बताया है, क्यों है नहीं बताया है। वो क्यों आपको यहां पता चलेगा, इन वीडियोस में और बुक्स में बस इतना ही फर्क है। आपको यहां पे अपने क्यों का जवाब मिलेगा, आपको फॉर्मूले रटने हैं, आप किताब देख सकते हैं, आपको चीजें समझनी है, आप यहां आ सकते हैं, और हर चीज फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, ठीक है। बट जो भी आपके डाउट्स हैं हमेशा मेरे ब्लॉग पोस्ट पे पूछिए, यूट्यूब पे मैं कमेंट्स के जवाब नहीं दूंगा। बी सी स्क्वायर इज इक्वल टू ओ बी स्क्वायर प्लस ओ सी स्क्वायर, बी ए स्क्वायर इज इक्वल टू ओ बी स्क्वायर प्लस ओ ए स्क्वायर, ये इक्वेशन नंबर टू है। क्या प्रूव करना है मुझे, ए बी स्क्वायर, ये बी ए स्क्वायर को ए बी भी लिख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं, ठीक है। अब मैं क्या पुट करूंगा यहाँ पे, इन दोनों में मुझे कुछ कॉमन दिख रहा है, क्या कॉमन दिख रहा है, यहाँ ओ बी दिख रहा है, यहाँ भी ओ बी दिख रहा है, मैं ओबी की वैल्यू यहां से निकाल के यहां पुट करूंगा,
यहां से मैं ओबी स्क्वायर की वैल्यू निकालता हूं। अब इसको समझने में इतनी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, पिछले वाले में मैंने कुछ ऐसा ही किया था। इसको मैं लिखूंगा बी सी स्क्वायर माइनस ओ सी स्क्वायर और इस वैल्यू को मैं यहां प्लेस करूंगा। ठीक है, करते हैं प्लेस, देखते हैं क्या निकल के आता है। ए बी स्क्वायर बराबर ओ बी स्क्वायर मैं क्या लिख दूंगा बी सी स्क्वायर माइनस ओ सी स्क्वायर और यहां पे क्या है ओ ए स्क्वायर। ओ ए क्या है, ये है। अब मुझे थोड़ी प्रॉब्लम आएगी कि इसके आगे कैसे प्रोसीड किया जाए। इसके आगे प्रोसीड कर रहा है तो मैं इस ओ ए को कंसीडर करता हूं। ये ओ ए किसके बराबर है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये ओ ए क्या है, ए सी माइनस ओ सी। सिंपल है, ये पूरी लेंथ ए सी है, इस पूरी लेंथ ए सी में से अगर आप इतना पार्ट सी ओ यानी कि ओ सी हटा देते हैं तो कितना बचेगा, ए ओ बचेगा। तो मैं इस ए ओ या ओ ए की बजाय ये ए सी माइनस ओ सी लिख रहा हूं। सिंपल है, लिख देता हूं ए बी स्क्वायर बराबर बी सी स्क्वायर माइनस ओ सी स्क्वायर प्लस ओ ए की बजाय क्या लिखना है ए सी माइनस ओ सी। ए सी लिखा माइनस ओ सी लिखा, ये किया, एक्सपेंड किया। अब ये बहुत आसान बन जाएगा आपके लिए, अभी तक कुछ लोगों को समझ में भी आ गया होगा। बी सी स्क्वायर माइनस ओ सी स्क्वायर प्लस ऑफ ए सी स्क्वायर प्लस ऑफ ओ सी स्क्वायर माइनस ऑफ टू ऑफ ए सी इंटू ओ सी, ये एक्सपेंड करके आपको मिला है। इसमें ये तो सीधे सीधे ही कटता नजर आ रहा है, सबको कट गया, क्या बचा ए बी स्क्वायर बराबर बी सी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर माइनस ऑफ टू इंटू ए सी इंटू ओ सी, ये सबको मिला। ठीक है, फाइनल एक्सप्रेशन क्या प्रूव करना था हमको, ए बी स्क्वायर इज लेस देन बी सी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर, ये हमको प्रूव करना था। क्या किया हमने अभी तक, अभी तक आपको यह नजर आया कि ए बी स्क्वायर इज इक्वल टू बी सी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर माइनस टू ऑफ ए सी इंटू ओ सी। क्या ये ए सी और ओ सी नेगेटिव हो सकता है, देखते हैं। ए सी पॉजिटिव लेंथ है, ओ सी पॉजिटिव लेंथ है, ये दोनों क्वांटिटीज नेगेटिव नहीं हो सकती, यानी ये जितना भी निकल के आएगा ये पॉजिटिव निकल के आएगा। ठीक है, ये जितना भी निकल के आएगा पॉजिटिव निकल के आएगा, यानी कि आप ये कह सकते हो कि ए बी स्क्वायर इन दोनों के सम में से जब इतना घटा दिया तो हमको ए बी स्क्वायर मिला है, यानी ऑब्वियस बात है ये ए बी स्क्वायर, ठीक है, इस बी सी स्क्वायर और ए सी स्क्वायर के सम से छोटा है। तो सम से अगर छोटा है तो हम क्या लिखेंगे, ए बी स्क्वायर इज लेस देन बी सी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर, और शायद हमको प्रूफ भी यही करना था, हैंस प्रूफ्ड। क्या कह सकते हैं इसको, सी स्क्वायर इज लेस देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। इक्वेशन बना के मैंने दोनों चीजें आपके लिए प्रूफ की है। पहले मैंने क्या किया कि ऑब्ट्यूस एंगल का जो फॉर्मूला था उसको इक्वेशन बना के आपके सामने प्रूफ किया है। ठीक है, उसके बाद एक्यूट एंगल के लिए क्या फॉर्मूला बना उसको इक्वेशन बना के मैंने आपके सामने प्रूफ किया है। ठीक है, एक चीज प्रूफ की है आपके लिए मैंने, सी स्क्वायर इज लेस देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। आप समझ सकते हैं कि जब आपको ये प्रूफ करना हो कि ए स्क्वायर इज लेस देन बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर, या आपको ये प्रूफ करना हो कि बी स्क्वायर इज लेस देन सी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर, तो उस केस में आप क्या करेंगे, उस केस में आपको जिस तरीके के परपेंडिकुलर बना लीजिए 90 डिग्री, इस तरीके के परपेंडिकुलर बना लीजिए 90 डिग्री, इन पॉइंट्स को कुछ मार्क कर लीजिए और अपने इक्वेशन बना के सॉल्व करिए, आप तक पहुंच जाएंगे, इन पे भी पहुंच जाएंगे। ठीक है, वैसे तो देखा जाए कि आपके सवालों के फॉर्मूले को अप्लाई करने में या सवाल सॉल्व करने में ये चीज आपको डायरेक्टली मदद नहीं करेगी, ये फैक्ट है, ये चीज आपको डायरेक्टली मदद नहीं करेगी, डायरेक्टली मदद आपको फॉर्मूला ही करेगा। बट अगर आप इन चीजों को एक बार इस फॉर्म में देख लेंगे तो आप कभी भी इन चीजों को भूलेंगे नहीं, और मेरा ऑब्जेक्टिव आपको चीजों को इस फॉर्म में दिखाना है कि आप कभी उन चीजों को भूल ना पाए। क्योंकि जब हम किसी चीज को समझ लेते हैं, व्हेन वी आर एबल टू अंडरस्टैंड अ पर्टिकुलर थिंग, वी विल नेवर गो टू फॉरगेट इट, एंड दिस इज माय ऑब्जेक्टिव हियर। So I told you the concepts of three things, how the Pythagoras theorem is proved in a right angle triangle, I have told you that, how in an acute angle triangle the sum of the squares of two sides is greater than the square of the third side, this I have proved, and in an obtuse angle triangle that side which is opposite the obtuse angle the square of it is greater than the sum of the squares of the other two sides, that I have also proved. So these things I have proved in front of you. Now what I am going to do, you remember in my previous video I gave you a question. What was that question? The question was something like this, that if the sum of all the sides of a triangle is 13 and the length of each side is a natural number, then how many such triangles are possible? This was my question. Okay, this question is also written in the blog post.
Now, I am going to a bit modify the question. The basic thing is that I am going to add some questions to that question. What questions I am going to add? I am going to add that first question can be, okay, how many such isosceles triangles are there? Second question may be, how many such scalene triangles are there? Third question may be, how many such acute angle triangles are there? Fourth question may be, how many such obtuse angle triangles are there? This means that the original question, in the original question, I have added four questions. What was the question? First question was that, how many isosceles triangles are there? How many such isosceles triangles are there? What is the second question? How many such scalene triangles are there? Third question, how many such acute angle triangles are there? And fourth, how many such obtuse angle triangles are there? Now, in addition to that original question, I am also going to solve these four questions, and it will totally clear all the things in your mind. And I am going to solve these two questions. First, I am going to take this example, then one more example is written below it. I am going to discuss that example also. Let me rub the board. Just let me have a look how many minutes are left. Okay, there is an ample amount of time. We can solve a question. Let us have a question. Suppose this is a triangle. A, B, C. I take by convention this is B, this is C, this is A. Now you should be sure why I am taking this convention. I am going to add all these three sides. What I am going to get? A plus B plus C is equals to 13. Now this is the original condition which is given to me. Okay. Now, first my question is that how many such triangles are possible given the condition that A, B and C are natural numbers. Yani kehne ka matlab ye hai ki mujhe pata karna hai ki aise kitne triangles possible hain jabki mujhe pata hai ki A, B, C tino natural numbers hain. Tino natural numbers matlab decimal mein nahi hai, positive integers hain. Natural numbers hi hote hain. Pata karte hain. आपको पता है कि एक जो ट्राइंगल है उस ट्राइंगल की किसी भी दो साइड्स का सम तीसरी साइड से ज्यादा होगा, ठीक? या फिर इसका कन्वर्स आप ये कह सकते हो कोई भी एक साइड की लेंथ बाकी दो साइड्स की लेंथ की डिफरेंस से ज्यादा होगी. दोनों की बात है, लिख के दिखाया था आपको. अब ट्रायल एंड एरर मेथड से बढ़ते हैं. मैं इस 13 को 2 से डिवाइड कर रहा हूं, ठीक है? क्या मिला मुझे? 6.5 मिला, ठीक है? 13 को 2 से डिवाइड किया. क्या इस ट्राइंगल की कोई भी एक लेंथ 7 हो सकती है? क्या इस ट्राइंगल की कोई भी एक लेंथ 7 हो सकती है? जवाब है नहीं. एनी लेंथ और एनी साइड ऑफ दिस ट्राइंगल कैनॉट हैव अ लेंथ ऑफ 7 यूनिट्स, बिकॉज इफ वन साइड ऑफ दिस ट्राइंगल इज गोइंग टू हैव अ लेंथ ऑफ 7 यूनिट्स, देन द सम ऑफ द अदर टू साइड्स विल कम आउट एज 6 यूनिट्स. एंड दिस इज कॉल्ड द कंडीशन दैट द सम ऑफ any two sides of a triangle is greater than the third side. I have taken this topic in very much detail in my last video lectures. So just revise my last video lectures. So obviously I halved the sum of all the three sides. It came out as 6.5. I took the natural number greater than that. It came as 7. So it came to me that 7 units cannot be the length of any single side of this triangle, because if 7 is going to be the length of a single side, agar 7 kisi ek side ki length ho gayi to baki dono sides ka sum 6 ho jayega, jo ki possible nahi hai, kyunki kisi bhi do sides ka sum teesri side se zyada hona chahiye. Yani 7 is triangle ke kisi bhi side ki length nahi ho sakti. 7 cannot be the length of any triangle, any side. To 7 nahi ho sakti. Maan lijiye kisi ek side ki length ko maine C maan liya, theek hai? ये कुछ इस तरीके से है कि चलिए कि मैं ए बी और सी की वैल्यूज अज्यूम कर रहा हूं. मान लीजिए मैंने ए को 6 मान लिया, तो बी प्लस सी कितना हो जाएगा? बी प्लस सी हो जाएगा 7, ठीक है? बी प्लस सी विल बी 7. सो लेट अस अज्यूम दैट दिस कम्स आउट एज बी प्लस सी 7 को 3, 4.
So what is the sum? 6 plus 3, 9 plus 4, 13. The triangle condition is fulfilled. Okay? The triangle condition is fulfilled. 6 plus 3 is greater than 4? Correct. 3 plus 4 is greater than 6? Correct. 4 plus 6 is greater than 3? Correct. This is a triangle. And this is a valid triangle. First condition satisfied. Okay? Let us take something. Some more conditions like this. I take it as 6. Okay? I put it as 2. And I put it as 5. Again, what is it going to become? 6 plus 2, 8. Okay? And 8 plus 5 is equals to 13. Now let us have a look. 6 plus 5, 11 is greater than 2. 5 plus 2, 7 is greater than 6. And 5 plus 6, 11 is greater than 2. Is this a valid triangle? Just think about it. Is this a valid triangle? Yes, this is also a valid triangle. 6 to 5. I have come to two values. 6, 3, 4, 6 to 5. Okay. Next. 6. 3 plus 4, 7 I have taken. 2 plus 5, 7 I have taken. I take it as 1. What will remain here? 6. Okay. 6, 1, 6. Let us have a look at the condition. 6 plus 1 is greater than 6? Yes. 1 plus 6 is greater than 6? Yes. 6 plus 6 is greater than 1? Yes. So this is also a valid triangle. It came out as a valid triangle. Okay. So this was the situation when I took A as 6. Now I am going to take A as 5. Okay. Now I am going to take A as 5. Now if A is 5, what is B plus C? B plus C is 8. And if B plus C is 8, I suppose these two sides is 4 and 4. Okay? I'm going to suppose this side is 4 and 4. Now let us see whether all the conditions are satisfied. 5 plus 4, 9 is greater than 4. Satisfied. 4 plus 4, 8 is greater than 5. Satisfied. 5 plus 4, 9 is greater than 4. Satisfied. What I have done in all these cases, I have added any two sides and I've checked whether it is greater than the third side. And if it is, then all possible combination, if this condition is satisfied, that the sum of any two sides is greater than the third side, it will be a valid triangle. It is happening. Yani ki har case mein maine ye check kiya hai ki kini bhi do sides ka sum teesri side se zyada ho. Aur ye sab mein ho raha hai. To ye sab mein ho raha hai, to ye valid triangle hai. Koi bhi case triangle dekh liye, 6 2 5 ka triangle dekh liye, 6 plus 2 8 is greater than 5. 5 plus 2 7 is greater than 6. 6 plus 5 11 is greater than 2. Sab mein aisa ho raha hai. अब थोड़ा इसमें चेंज करते हैं. 5 4 4 था, इसको मैं 3 ले ले रहा हूं. ठीक है, अगर मैं इसको 3 ले ले रहा हूं तो ये कितना हो जाएगा, सॉरी 5 3 8, तो ये 5 हो जाएगा. इसको मैंने 5 लिया. ठीक है, 5 लिया तो b + c 8 है, तो ये 3 और ये 5 हो गया. क्या ये 5 3 5 एक वैलिड ट्रायंगल है? चेक करते हैं. 5 plus 3, 8 is greater than 5, ठीक है. 3 plus 5, 8 is greater than 5, ठीक है. 5 plus 5 is greater than 3, ठीक है. थोड़ा और आगे बढ़ते हैं. 5 लिया और ये b plus c कितना है? 8 है, उसको 2 ले लेते हैं, इसको 6 ले लेते हैं. ठीक है, चेक करते हैं क्या ये सेट बैठ रहा है. 5 plus 2 is greater than 6, सेट बैठ रहा है. 2 plus 6 is greater than 5, सेट बैठ रहा है. 5 plus 6 is greater than 2, सेट बैठ रहा है. पर आप देखिए कि रिपीट हो गया यहाँ पे, ये रिपीट हो गया. 6 2 5 तो मैं पहले भी ले चुका हूं, 5 2 6 भी मैं पहले भी ले चुका हूं. आपको याद रखना है कि हम लोग यहां पे परमुटेशन नहीं कर रहे हैं. दिस इज नॉट परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन. वी हैव जस्ट टू फाइंड अ सिंगल केस. 6 2 5 एक ऐसा केस मुझे मिल चुका है जहां पे तीन साइड्स के लिए 6 टू 5 आ रही है. तो इसका मतलब ये नहीं कि अगर ए की 6 हो गई और एक केस में ए की 5 हो गई और एक केस में ए की 2 हो गई तो तीन अलग अलग ट्राइंगल्स हो गए. तीन अलग अलग ट्राइंगल्स नहीं हो गए, क्योंकि यहां पे मैं कॉम्बिनेशंस को नहीं देख रहा हूं. आप समझ रहे हैं ना, कॉम्बिनेशंस को नहीं देख रहा हूं. मुझे ये मान लीजिए कि किसी दो पांच सेवों के झुंड में से कोई दो सेव उठाने हैं. ठीक है, दो सेव उठाने हैं तो ऑब्वियस ही बात है, अगर 200 उठाने हैं तो मैंने 2 से उठा लिया सीधे सीधे, अगर वो सारे सेव बराबर हैं. बट अगर वो सारे सेव डिफरेंट हैं तो मुझे इन सेवों के कॉम्बिनेशंस भी लेने पड़ेंगे, और अगर वो सारे सेव बराबर हैं तो मुझे कोई कॉम्बिनेशन नहीं लेना पड़ेगा. बस यही फर्क है इन दो चीजों में, आपको इस चीज को समझना है. मुझे यहाँ पे कॉम्बिनेशन नहीं लेने हैं, मुझे यहाँ पे सिर्फ परमुटेशन लेने हैं. और ये चीज मैं आपको समझाऊंगा जब परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन आएगा. फिलहाल के लिए आप इसको समझिए कि ये 5 2 6 और 6 2 5 रिपीट हो गया. ठीक है, आगे बढ़ते हैं. अगला क्या करेंगे, 5
दोनों का सम 8 है, 1 7, ठीक है। 5 + 1 > 7 नहीं हो रहा है, कंडीशन गलत हो गई, और ये भी हम नहीं काउंट कर रहे हैं क्योंकि 5 to 6 हम पहले काउंट कर चुके हैं। तो 5 को ले लिया, अब हम a को 4 मानते हैं, हम यूनिक ट्राइंगल्स पे जा रहे हैं। अगर हमने a को 4 माना है तो b प्लस सी कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा, तो इसको 4 5 मान लेते हैं। 4 4 5, 4 4 5 रिपीट हो रहा है, नहीं काउंट करेंगे, ठीक है। इसको 3 लिया, इसको 6 लिया, 4 3 6, क्या 4 3 6 कहीं रिपीट हो रहा है, ये रिपीट हो रहा है, हम इसको नहीं लेंगे, ठीक है। 4 3 6 रिपीट हो रहा है, नहीं ले रहे हैं क्योंकि हम सिर्फ परमुटेशन देख रहे हैं, हम सिर्फ सिलेक्शन देख रहे हैं, हम उसका कॉम्बिनेशन नहीं देख रहे हैं। ठीक से आपको परमुटेशन और कॉम्बिनेशन में समझ में आएगा। अगला 4 2 6, ठीक है, 4 2 6 6 और 3, सॉरी 4 2 7 होगा, आई एम रियली सॉरी फॉर दैट, 4 2 7, 4 + 2 = 6 < 7 नहीं होगा, ठीक है। 4 to 7 इज ऑल्सो नॉट देयर, और 4 1 8 तो वैसे भी नहीं होगा, तो उसको हम लिख ही नहीं रहे। अब इसको मैं 3 मान लेता हूं, ठीक है, 3 मान लेता हूं, तो उसको 5 5 ले सकते हैं, 5 5 ले लेंगे तो ये रिपीट हो जाएगा, रिपीट हो जाएगा तो उसको नहीं मानेंगे, ठीक है। उसके बाद 3, इसको 6 ले लिया तो उसको 7 ले लिया, कुछ ना कुछ गड़बड़ कर ही दे रहा हूं मैं, 4 6, 3 4 6 3 4 6 फिर से रिपीट हो रहा है, नहीं लेंगे, 3 3 7 ले लेते हैं, 3 + 3 = 7 नहीं हो रहा है। अब देख रहे ना कि मैं किस हिसाब से कर रहा हूं चीजों को, अभी तक कितने पॉसिबल केसेस मिले हैं, ये मिला है, ये मिला है, ये और ये, अभी तक मुझे पॉसिबल केसेस मिले हैं केवल 1 2 3 4 5, 5 केसेस मुझे पॉसिबल मिले हैं। 3 वाले सारे केसेस खत्म होकर 2 को लेते हैं, इसको 2 मान लिया तो b + c 11 हो जाएगा, 11 हो जाएगा तो 5 6 मान लेते हैं, 2 5 6, जरा देखिएगा ये रिपीट हो रहा है, रिपीट हो रहा है, रिपीट हो रहा है तो नहीं लेंगे, ठीक है। फिर 2 5 6 के अगला क्या ले लेते हैं, 4 2 4 7 ले लिया, क्या 2 4 7 जम रहा है, 2 + 4 6 भैया 7 से छोटा हो गया, नहीं जम रहा है, ठीक है। तो नीचे केस कुछ बन नहीं पा रहे हैं, चलिए अब 2 तक तो हमने चेक कर लिया, एक और चेक कर लेते हैं, एक और चेक करते हैं, तो एक और चेक करेंगे तो इसको क्या मान सकते हैं, 6 6 मान सकते हैं, क्या रिपीट हो रहा है, रिपीट हो गया, इसको भी नहीं लेंगे, ठीक है। अब देखिए कितना आसान होता जा रहा है, ये एक के बाद इसको 5 मान लीजिए, इसको 7 मान लीजिए, ठीक है, 5 7 माना, क्या ये सेट हो रहा है, 1 + 5 = 6 < 7 नहीं हो रहा है, सेट हटा दिया, 1 मान लीजिए, 4 मान लीजिए, 8 मान लीजिए, ये भी सेट नहीं हो रहा है। इन्हें वो केसेस कितने मिले, केसेस मिले 64, 625, 616, 544, 535, इनको याद लिख लेता हूं, 634 625 616 544 535, इतने ट्राइंगल्स मेरे पास बने हैं जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो मेरा सबसे पहला क्वेश्चन क्या था, मेरा सबसे पहला क्वेश्चन ये था, क्या था वो क्वेश्चन, वो क्वेश्चन ये था कि कितने ऐसे ट्राइंगल्स पॉसिबल हैं, जवाब है 5, कौन से, जिनकी तीनों साइड्स की लेंथ, ठीक है, जोड़ के 13 दे रही हो और तीनों साइड्स नेचुरल साइड्स, कितने मिला, 634 मिला, फिर से चेक लिए, 6 3 9 4 13, 6 2 8 5 13, 6 6 12 1 13, 5 4 9 4 13, 5 3 8 5 13, ठीक है। फिर से अकाउंट कर लेते हैं, 1 2 3 4 5, तो 5 हमको ऐसे केसेस मिले, यानी कि पहले सवाल का जवाब क्या हुआ कि ऐसे कितने ट्राइंगल्स बनेंगे, जवाब आया 5 ट्राइंगल्स बनेंगे, सिंपल। अब हम आते हैं अपने अगले सवाल पे, अगला सवाल क्या था मुझे याद करने दीजिए, सवाल याद करने में मैं भूल जाता हूं, ऐसे कितने आइसोसेलेस ट्राइंगल्स हैं, तो आइसोसेलेस ट्राइंगल्स मैं आपको बता चुका हूं, आइसोसेलेस ट्राइंगल्स वो ट्राइंगल्स होते हैं जिनके दो साइड्स बराबर हों, किसके किसके दो साइड्स बराबर हैं, 616 6 और 6 बराबर हैं, 544 4 और 4 बराबर हैं, 535 5 और 5 बराबर हैं, 3 आइसोसेलेस ट्राइंगल निकल आए, 3 आइसोसेलेस ट्राइंगल निकल आए, तो पहले का जवाब क्या हो गया, 3 आइसोसेलेस ट्राइंगल्स, अब
आगे आते हैं, कितने स्केलिन ट्रायंगल है। क्या होता है स्केलिन ट्रायंगल? स्केलिन ट्रायंगल वो ट्रायंगल होते हैं जिनके तीनों साइड्स आपस में अनइक्वल हो, ये स्केलिन ट्रायंगल्स होते हैं। तो हम देखते हैं स्केलिन ट्रायंगल्स के तीनों साइड्स आपस में अनइक्वल किसके इसके, छह तीन और चार तीनों आपस में अनइक्वल है, छह दो और पांच तीनों आपस में अनइक्वल है, तो ऑब्वियस बात है दो स्केलिन ट्रायंगल बन रहे हैं। ज्यादा मुश्किल नहीं है, सिंपल सिंपल दिख रहा है। स्केलिन ट्रायंगल्स वो जिनके तीनों साइड अलग अलग हो, आइसोसेलस ट्रायंगल्स वो जिनके दो साइड बराबर हो। देख लिए, आसान था। अब आते हैं मेन सवाल पे, ऐसे कितने ट्रायंगल्स हैं जो एक्यूट एंगल्ड हैं, ऐसे कितने ट्रायंगल हैं जो ऑब्ट्यूस एंगल्ड हैं। सिंपल, छह तीन चार देखते हैं, ठीक है, तीन और चार देखते हैं। तीन का स्क्वायर देखिए यहाँ पे, थ्री स्क्वायर प्लस फोर स्क्वायर कितना है, 16 प्लस 9 25, और ये सिक्स का स्क्वायर क्या है, 36, क्या बनेगा यहाँ पे, 36 इज ग्रेटर देन थ्री स्क्वायर प्लस फोर स्क्वायर, ये सिक्स का स्क्वायर लिखा है मैंने, एक साइड का स्क्वायर बाकी दोनों साइड के स्क्वायर से ज्यादा हो गया, ये ट्राइंगल हो गया ऑब्ट्यूस। दिस इज एन ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल जिसकी लेंथ आ रही है 6, 3 एंड 4, ठीक है। आपको ये कंडीशन देखी, 6 स्क्वायर इज ग्रेटर देन 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर, और ऑब्वियस सी बात है स्केलिन एंगल ट्राइंगल था, लेकिन निकल के क्या आया, ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल निकल के आया। छह दो पांच पे आते हैं, इसमें भी ऐसे लिखते हैं, सबसे बड़ी साइड को साइड लिख लेते हैं। ऑब्वियस सी बात है मैं सबसे बड़ी साइड को क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अगर ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल होगा तो सबसे बड़ी साइड का स्क्वायर ही बाकी दोनों से ज्यादा होगा, ठीक है। यहाँ पे 6 स्क्वायर लिखा, यहाँ पे 5 स्क्वायर लिखा, यहाँ पे 2 स्क्वायर लिखा, बीच में 5 स्क्वायर 25, 2 स्क्वायर 4 29, अगेन भाई 6 स्क्वायर इज ग्रेटर देन 2 स्क्वायर प्लस 5 स्क्वायर, फिर से ये ऑब्ट्यूस हो गया। ये वाला 6 टू 5 भी ऑब्ट्यूस निकला, ये वाला 64 भी ऑब्ट्यूस निकला। कितने ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल अब तक मुझे मिल चुके हैं, दो। अब इस पे आते हैं 616, ऑब्वियसली बात है यार ये आइसोसेलेस ट्राइंगल है, आइसोसेलेस ट्राइंगल है यानी कोई एक साइड सबसे बड़ी नहीं है, कोई एक साइड सबसे बड़ी नहीं है, तो ये तीनों एक्यूट एंगल ट्राइंगल होंगे। तो हमको दो ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल मिल गए और तीन एक्यूट एंगल ट्राइंगल मिल गए। पहले का जवाब क्या था, कितने आइसोसेलेस ट्राइंगल है, तीन आइसोसेलेस ट्राइंगल है। दूसरे का कितना, कितना दो स्केलिन एंगल ट्राइंगल है, दो स्केलिन ट्राइंगल है। तीसरे दो ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल है। चौथा जवाब तीन एक्यूट एंगल ट्राइंगल है, ठीक है। ये सवाल थोड़ा मुश्किल है यार, और ये कैट के लेवल का सवाल है। अगर आपसे ये पूछ दिया जाए कि भैया कितने ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल है, कितने एक्यूट एंगल ट्राइंगल है, और जिस हिसाब से आप देख रहे हैं कि इस बार जो कैट में पैटर्न आया है कि एक सेक्शन में 50 सवाल, ठीक है, पैटर्न तो अब हर ही साल चेंज हो रहा है, ठीक है, एक सेशन सॉरी 50 सवाल नहीं, 50 सवाल तो पिछले सवाल थे, इस बार 34 सवाल आएंगे मैथ्स के, तो 34 सवाल मैथ्स के आपको एक घंटे में करने हैं, तो कुछ ना कुछ सवाल तो आसान होंगे ही, तो मे बी इस तरीके का कोई सवाल आपके बल्ले पड़ जाए। थोड़ा आसान बनाना होगा तो वो ये पूछ देगा आइसोसेलेस और स्केलिन कितने, थोड़ा मुश्किल बनाना होगा तो पूछ देगा ऑब्ट्यूस और एक्यूट कितने। दोनों केसेस में आपको तरीका मैं बता चुका हूँ सॉल्व करने का। एक इस तरीके का सवाल और करते हैं, एक इस तरीके का सवाल और करेंगे, हमको पूरा कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। देखो यार टाइम कितना बचा है, यहाँ पे जो मैं वीडियोस बनाता हूँ, जो मेरे पास कैमरा है उसमें एक प्रॉब्लम है, हाई रेजोल्यूशन में वीडियो बनाओ तो वो 22 या 20 या 23 मिनट से ज्यादा की नहीं होती है, तो फिर मुझे ऐसा होता है कि मुझे मूवी मेकर में उसको जोड़ना पड़ता है, तो बार बार देखना पड़ता है कि कैमरा बंद तो नहीं हो गया, क्योंकि बंद हो जाता है और मैं बोलता रहता हूँ पता नहीं चलता, तो फिर प्रॉब्लम आती है। चलिए कोई नहीं, वो तो अलग बात होगी। अब हम आते हैं किस पे, अब हम आएंगे आपका दूसरे सवाल पे। सवाल सेम है कि एक ट्राइंगल है, ठीक है, ट्राइंगल की तीन साइड्स हैं ए बी सी, ए प्लस बी प्लस सी का जो एडिशन है वो 16 है। पहले तो आपको ये पता करना है कि अगर ये ए बी सी तीनों नेचुरल हैं, यानी कि इंटीजर हैं, यानी कि पॉजिटिव इंटीजर हैं, जीरो नहीं है, तो ऐसे कितने ट्राइंगल बनेंगे। तो अपना वही तरीका, सबसे पहले क्या करेंगे भैया, 16 को 2 से डिवाइड किया आया 8, ठीक है। क्या कोई एक साइड 8 हो सकती है, नहीं हो सकती है, क्योंकि अगर एक साइड को आप 8 रख दोगे तो बाकी दो साइड्स का सम भी 8 हो जाएगा, और बाकी दो साइड्स का सम 8 हो जाएगा तो वो एक स्ट्रेट लाइन बन जाएगी, ट्राइंगल नहीं रहेगा,
ये मैं आपको पहले बता चुका हूं। अगर एक साइड 8 बन गई तो बाकी दोनों साइड्स का सम भी 8 बन जाएगा, तो वो एक ट्राइंगल ले जाएगा, एक स्ट्रेट लाइन बन जाएगी। स्ट्रेट लाइन क्यों बन जाएगी बता चुका हूं, पहले एक वीडियो देखिए। नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू डू हियर, वी आर गोइंग टू टेक द नेचुरल नंबर व्हिच इज लेस देन 8। व्हाट इज द नेचुरल नंबर व्हिच इज लेस देन 8? आई सपोज इट एट 7, यही है सपोज क्या करना है, ठीक है 7। अब 7 में 9 जोड़ देंगे तो BOC बन जाएगा, मान लिया 7 4 5, एक कॉम्बिनेशन बना। चेक करते हैं कि 7 4 5 एक ट्राइंगल बन सकता है। 7 + 4 11 इज ग्रेटर देन 5, ठीक है। 4 + 5 9 इज ग्रेटर देन 7, ठीक है। 7 + 5 12 इज ग्रेटर देन 4, ठीक है, वैलिड ट्राइंगल है। आगे आते हैं 7 3 6, चेक करते हैं क्या सही बन रहा है ये। 7 + 3 10 ग्रेटर देन 6, ठीक है। 6 + 3 9 ग्रेटर देन 7, ठीक है। 7 + 6 13 ग्रेटर देन 3, ठीक है। अगला क्या, 7 2 7, चेक भी करता जाऊं यार, कभी कभी जल्दी जल्दी में गलत हो जाता है। 7 2 7, ठीक है। 7 + 2 > 7 सही है। 7 + 2 > 7 सही है। 7 + 7 14 > 2 सही है। अगला क्या बना, 7 1 8, क्या ठीक है। 7 + 1 8 = 8, स्ट्रेट लाइन बन गई, सही नहीं है। नहीं है तो उसको मिटा ही देते हैं, क्या करना है लिख के। अब आगे कौन सी वैल्यू ज़ूम करते हैं, 6 ज़ूम करते हैं। 6 ज़ूम किया तो ये कितना बन गया, 5 और 5 बन गया। 5 और 5 बन गया, क्या ये सेटिस्फाई कर रहा है, बिल्कुल कर रहा है। 6 + 5 11 > 5, 5 + 5 10 > 6, 6 + 5 11 > 5, बिल्कुल सेटिस्फाई कर रहा है, लिखेंगे इसको, कंसिडर करेंगे। अगला 4 मान लीजिए 6 मान लीजिए, 6 4 6 देखते जाएंगे, रिपीट तो नहीं कर रहा, नहीं कर रहा। 6 + 4 > 6, 6 + 4 > 6, 6 + 6 > 4 कर रहा है। और ऑब्वियस बात है, जैसे ही आपको कोई आइसोसेलस ट्रायंगल दिखे आपको समझ में आ जाएगा कर रहा है, बस जो सबसे जो छोटी साइड है उनका सम तीसरी साइड से ज्यादा हो जाए। व्हेनेवर यू सी एन आइसोसेलस ट्रायंगल, इट इज गोइंग टू बी एन एक्यूट एंगल ट्रायंगल एंड इट इज गोइंग टू बी अ वैलिड ट्रायंगल, प्रोवाइडेड दैट यू चेक दैट वेदर द सम ऑफ द स्मॉलेस्ट टू साइड्स आर ग्रेटर देन द थर्ड साइड। हियर 5 + 5 इज ग्रेटर देन 6, ओके देन इट्स वैलिड। 6 + 6 इज ग्रेटर देन 4, वैलिड। मिटा इसलिए दे रहा हूं ताकि जगह बनती रहे, इसलिए यही रीजन है मिटाने का, ठीक है। 6 2 8 नहीं हुआ तो 6 1 9 तो किसी हाल में नहीं होगा, लिखने की जरूरत नहीं है। 6 एज्यूम कर लिया, 5 पे आते हैं, ठीक है। इफ दिस इज 5 देन b + c is 11, वी कैन राइट इट इज 5 5 6, इफ यू आर गोइंग टू राइट इट इज 5 5 6, इट इज गोइंग टू रिपीट, वी आर नॉट गोइंग टू काउंट इट, ओके। नेक्स्ट 5 वी आर गोइंग टू टेक इट 4, वी आर गोइंग टू टेक इट 7 5 4 7, अगेन गॉट रिपीटेड, नॉट गोइंग टू काउंट इट, ओके। नाउ 5 3 8, 5 + 3 = 8, इट्स अ स्ट्रेट लाइन, नो नीड टू काउंट इट। एंड ऑब्वियसली 5 2 9 इज नॉट नेसेसरी टू राइट, obviously 5 + 2 = 7, it will be less than 9, not a valid triangle, so we are going to come at 4. If this is 4, then b + 6 is 12, then it is going to be 6 6, and it is going to be 6 6 4 6 6, it is a repeat, no need to count. Next 4 5 7, is 4 5 7 getting repeated, it is getting repeated, no need to count. How many valid triangles I have got till now? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Next, what I am going to write? 4, 4, 8. If I am going to write 4, 4, 8, obviously it will be a straight line, it will not be a triangle, so I am not going to write it. Next, I am going to come to 3. If this is 3, then b + c is 13, so we can write it as 6 and 7. 3, 6, 7. 3, 6, 7, repeat it. No need to count. Then came 3 5 8. 3 5 8, straight line, no need to count. Next 3 4 9, not necessary. I will put it as 2. If it is 2, then the rest two sums will be 14. It will become at 7 7 7 2 7 is repeated, not valid. You can see that it's becoming very easy, it's not difficult. Next, if we are going to put it as 2, 8, and 9.
what we have put it as 2 sum 6 8 okay 2 6 8 2 plus 6 is 8 it is getting repeated no need to count because it is 2 plus 6 is 8 it is a straight line it is not a triangle coming here assume it as 1 if we go to assume it as 1 b plus c is 15 assume it as 7 and 8 now is 1 7 and 8 a right value 1 plus 7 is going to come equals to 8 so if 1 plus 7 is equals to 8 it is not a right value it is not a right value so we are not going to count it so till now we have got three values let us see that is it repeating someone whether we have made some mistake here or whether we have left a value just let me check it a bit I am getting a feeling that I am missing some number here. Let me think a bit. Okay, everything is fine here. We have got 5 values. We are going to write it here 7, 4, 5, 7, 3, 6, 7, 2, 7, 6, 5, 5, 6, 4, 6. Let us see how much time is left in it. Okay, we have left some amount of time. Okay, 7, 4, 5, 7, 3, 6, 7, 2, 7, 6, 5, 5, 6, 4, 6. Now, how many isosceles triangle? This is an isosceles triangle. This is an isosceles triangle. This is an isosceles triangle. 7, 2, 7, 6, 5, 5, 6, 4, 6. 3 isosceles triangles. Okay, how many scalene triangles? 7, 4, 5, 7, 3, 6. 3 scalene triangle. Okay. Now we have to see how many acute angle triangles, how many obtuse angle triangles. Let us write it here. 7 square, 4 square, 5 square. 25 plus 16 is 41. This is 25, this is 16, this comes out as 41. This comes as big, so this is obtuse. 7, 3, 6. Let us write it 3 square plus 6 square, 7 square. 3 square, 9. 6 square, 36. 36 plus 9, 45. Again, it is wrong, right? Bigger, obtuse. Okay, now 7 to 7, it is obviously an acute angle. 6, 5, 5, acute angle. 6, 4, 6, acute angle. So these three comes out as acute angle triangles. I hope you are getting these things. I have told you the detailed method of how to find out the number of possible combination of how many triangles are formed if the sum of the sides of all three sides of a triangle is given and provided the condition that the length of these three sides is a natural number. I have taken two examples. In first example I took a plus b plus c is equals to 13. In the second example I took a plus b plus c is equals to 16. Okay. Now let me see, is there any form which is left in this question? According to me, there is no form that is left in this question.
ओके, लेट्स मूव ऑन टू सम अदर थ्योरम्स. Angle bisector theorem. What is angle bisector theorem? It is a very easy theorem. I am just going to explain you this thing, and in the next video we are going to look at its questions. Angle bisector theorem. Suppose this is a triangle ABC. Okay, this is one angle convention. This side is C, this side is B, and obviously suppose this is an angle O, this is theta and this is also theta, then we can say that AO is bisector of angle A. Then we can say, so if AO is the bisector of angle A, that is these two angles are equal, then one simple formula will come out. The formula is something like this: AB upon AC is equals to BO upon OC. This is the angle bisector theorem. That is, if this line AO is bisecting this angle in two equal halves, this is theta, this is theta, then the length of this side upon the length of this side, that is length of AB to length of AC, will be in the same proportion as the two intercepts, that is BO upon OC. This is what is angle bisector theorem. Now in my next video, I am going to solve questions of angle bisector theorem. Okay, I am going to solve questions of angle bisector theorem, and I will then move on to Apollinius theorem, and I will tell you what is the proof of Apollinius theorem. In the meantime, you solve questions relating to the topics that I have told you today. And I will also keep on uploading more and more questions like this. I hope you liked this video. Thank you. We'll meet again.